अबे ये बकरी आ गई। ये मारती भी है क्या? हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल अगेन। एंड आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया कल वाली वीडियो को एंड ओवरऑल हमारे चैनल को भी। एंड कहाँ हमने 30 लोगों से स्टार्ट किया था एंड वी आर नाउ ऑलमोस्ट 400 पीपल। ऑल थैंक्स टू ऑल ऑफ यू एंड कीप सपोर्टिंग अस लाइक दिस ओनली। एंड कल हमने बनाई थी सर्विस की वीडियो जो कि आपने बहुत पसंद करी। एंड सिमिलरली आज मैं सोच रहा हूँ कि डिटेल रिव्यू वीडियो हो जाए, क्योंकि हमने अब तक वैसी नहीं बनाई है इसमें कि पूरा इन्फो हो एंड व्हाई इज इट बेटर देन अदर बाइक्स 6R डेटोना, या फिर इसमें क्या नहीं है जो उन बाइक्स के अंदर है क्योंकि वो एक्स्ट्रा कॉस्ट। तो ऐसा हमने प्लान किया था, बट हुआ क्या गाइस, आज बहुत बुरा हुआ मेरे साथ। दो होता नहीं है, बट आगे देखो यार क्या हुआ मेरे साथ आज। तो इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं वो देखते हैं, बाकी बनते बनते बन जाएगी। लेट्स गो। इसको देखो ये कैसे ज्ञान बांट रही कैमरामैन हमारी। हम इससे शूट करने की कोशिश करने वाले हैं। वी हैव बिकम कंटेंट क्रिएटर्स। बिकॉज वो बंद है, क्यों? ऊपर की चाबी नहीं है। तो अभी नीचे आ रहे थे हम गाइस, तो एक चीज़ मुझे दिखी अपनी पुरानी बाइक हमारी पल्सर। एंड इससे मुझे एक बात और अभी याद आई कि अभी जो लोग अपग्रेड कर रहे हैं टुवर्ड्स सुपर बाइक्स, तो इसमें और उनमें क्या डिफरेंस है बेसिकली, एंड व्हाट डू यू नीड एक्स्ट्रा। क्योंकि इससे भी कम पावर नहीं है, बट उसमें ऐसा क्या है, उसके लिए आपको क्या प्रिकॉशंस रखने हैं उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे हमारे। एंड दिस इज़ ऑल्सो माई फर्स्ट लव। इसका नाम भी रखा था मैंने मुनमुन, बट अभी ये थोड़ी ख़राब हो रखी है। ठीक है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये दीज आर ऑल लाइक फ्रॉम द स्टार्टिंग। और एक बार इसका एक्सीडेंट हुआ था पूरा, इसमें ये पूरा नया लगा था, सब कुछ इसका टायर वगैरह नया लगा था, बट आई गॉट द सेम स्टिकर्स उसी जगह पे एंड दे आर स्टिल हियर। एंड अभी भी ये बाइक मतलब अच्छी चलती है, गोज़ अराउंड 150 या समथिंग। सो बट एनीवे ज़्यादा नहीं बोलेंगे, अब हम इसको सीधे बाहर निकालते हैं। ये कट कर दियो। तो गाइस यहाँ पे हमारा ये सीट रखी है, दिस इज माई हेलमेट, ये साफ करने के लिए, और ये हमारा गोप्रो का माउंट। बट अभी कैमरामैन साथ में तो कोई लोड नहीं गोप्रो की। तो मेरे पाँव यहाँ ले पाऊँ, वजन यहाँ पे ले ऐसे हो रहे हैं, मतलब थोड़ा सा ही है। अगर मैं 5'5" हूँ तो मैं नहीं पहुँच पाऊँगी। वहाँ रखना, मैं उस साइड को रखना, स्टैंड है इस साइड। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो हम फिर से होंडा पहुँच चुके हैं, और ये होंडा वाले भैया हमारी बाइक फिर से ले गए हैं। इट्स वेरी हार्ड फॉर मी टू से दीज थिंग्स, बट आज ये बाइक में मेरे को बड़ी ख़तरनाक सी कोई आवाज़ आई। और मैं स्टार्टिंग से नेचर मेरा ऐसा है कि कुछ भी अगर बाइक में टिक की नॉइस भी आती है, इवन कार में भी, सो आई स्ट्रेट अवे गो टू द मैकेनिक एंड सी कि क्या इशू है, बिकॉज मैं नहीं चाहता कि अभी इग्नोरेंस की वजह से कुछ आगे लॉन्ग टाइम प्रॉब्लम हो। तो मैं यहाँ पे आया घर के पास वाले आउटलेट पे, एंड मतलब आगे से हल्की सी आवाज़ सी आ रही थी बाइक से, ब्रेक से। तो आई कॉल होना, उन्होंने कहा कि होती है हल्की बहुत, बट आई थॉट कि थोड़ी ज़्यादा है। तो मुझे स्टार्टिंग से हैबिट है, कुछ भी हल्का सा हो तो मेरे को तो ठीक काम आता है। तो अभी हम दोबारा से कंफर्म करने के लिए आए कि हाँ सब कुछ फाइन है। तो यार वहाँ तो मैं कुछ बोल सुन नहीं पाया, बट आप लोग देख सकते हो कितना परेशान मैं वहाँ पे बैठा हुआ था। एंड आई गॉट टू नो कि यहाँ पे जो कल सर्विस हुई थी उसके बाद जो पॉलिशिंग एंड ऑल एलिमेंट्स होते हैं उसके कारण कुछ डस्ट पार्टिकल्स वहाँ पे चिपक गए थे, जो कि ब्रेक पैड से रगड़ने पे आवाज़ आ रही थी, एंड जिसकी वजह से मैं डर गया था। बट यहाँ पे होंडा का अमेजिंग स्टाफ एज़ यूजुअल, दे जस्ट क्लीन द ब्रेक पैड्स, दे क्लीन द डिस्क पैड अच्छे से, एंड पूरा यहाँ पर उन्होंने असिस्टेंस की एंड विदाउट एनी चार्ज। एंड दे मेड श्योर कि यहाँ पे कोई परमानेंट डैमेज बाइक में ना हो, एंड दे बोथ टेस्ट रोड द बाइक एज वेल एंड गेव मी फुल एश्योरेंस कि यहाँ पे कोई ऐसा इशू नहीं है। सो गाइज़ आपके लिए एक बात बताना चाहूँगा कि इफ़ यू हियर एनी सच नॉइज़ कि हाँ आपको अगर लगता है कि डिस्क पैड से आवाज़ आ रही है, वो घिस रहे हैं, सो डोंट पैनिक इमीडिएटली, बिकॉज उन्होंने बताया कि अभी नई न्यू बाइक है तो थोड़े बहुत इसमें आएगा, बट हाँ। तो फाइनली यहाँ पे वर्कशॉप में बाइक ओके हो गई थी,
एंड बाहर गए तो वहाँ के जो सर्विस मैनेजर थे वो दोबारा बाइक लेकर एक बार चले गए जस्ट टू वेरीफाई एंड कंफर्म कि हाँ सब कुछ यहाँ पे ओके है कि नहीं है। सो गाइज अभी थोड़ा मैं परेशान लग रहा हूँ आपको। तो बेसिकली हुआ क्या ना, अभी वी आर कंफ्यूज कि हम क्या कंटेंट बनाएं। एंड मैं बस नीचे घर के आया ही था, वी वर ट्राइंग टू शूट सम सिनेमैटिक्स। यहाँ पे ये रोड खाली होती है एंड तभी आई हर्ड सम नॉइसेस आगे वाले टायर से। एंड मैं रहा फिर, एंड इवन एवरी बाइकर हु इज़ अ बाइकर एक्चुअली विल नो कि यार कुछ भी अगर बाइक से होता हल्का सा भी तो आपको लगता है यार ये क्या हो गया, इसको ठीक कराना चाहिए, स्पेशली जब वो इतने नज़दीक हो आपके दिल के। सो आई जस्ट स्ट्रेट अवे वेंट टू होंडा एंड वहाँ पर उन्होंने बताया कि आगे कुछ जो पॉलिश करते हैं उसके ऊपर कुछ मिट्टी लग गई थी, दैट्स वाई ब्रेक पैड्स बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे थे। अब अभी आपने देखा इससे पहले आई हैड पल्सर, सो इन द पल्सर आई डिडंट हैड एनी क्लू कि इसमें कैसे ब्रेक लगते हैं, क्या वो है। यहाँ 2 डिस्क ब्रेक्स है, तो आई गॉट स्केयर्ड एंड कैमरा मैन बता सकता है कितना मेरी फटी हुई थी इस टाइम पे। बट और अभी मैं मायूस होकर घर जा ही रहा था, बट थैंक्स टू योर कैमरा मैन, यू गाइज, these cute children and yes of course our सपना कि you guys gave me hope again। and कोई बात नहीं है, ये चीज़ें मतलब होती रहती हैं। I know I'm overreacting a bit but I love her and anyways these guys made my day। and do comment क्या आप लोग भी अपनी बाइक के लिए ऐसे ही परेशान होते हो या मैं ही इकलौता बेवकूफ़ हूँ। and thank you so much for supporting me guys, keep doing it and love you all।